All right, everyone. Good morning. We are going to study this chapter in math called Basic Concepts in Geometry. I would request Vaibhav to read the objective. Okay, Didi. We will be able to identify point, ray line, segment line, collinear points, parallel line, intersecting lines, and perpendicular lines. Thank you, Vaibhav. Okay, so we are going to learn a lot of new things. But first of all, let's see, what are we studying? We are studying geometry, right? Now, geometry kya hota hai? Maths mein bahut sare alag alag parts hote hai. Maths has lot of different parts, okay? So, maths mein there is geometry, there is algebra, there is arithmetic, there is statistics. Math ke alag alag part hote hai, theek hai? मैथ जो एक सब्जेक्ट है उसमें अलग अलग चीजें होते हैं. देयर इज ज्योमेट्री. दीदी इसको लिखने का है? नो, लेट्स नॉट राइट दिस. वी डोंट नीड टू राइट दिस. आई एम जस्ट टेलिंग यू. ओके, यू विल कम टू नो अबाउट दिस मोर एज वेल. एरिथमेटिक यू विल लर्न. एलजेब्रा यू विल हैव. स्टेटिस्टिक्स. Okay, so now what is geometry? Geometry is when you are learning about, can anybody tell me what do we learn about in geometry? Geometry mein hum kis cheez ke bare mein padhte hain? Didi, angles. Didi, angles. Very good, very good. Many of them have a lot of correct answers. Angles, yes, but somebody said shapes. Okay. Let us all know that geometry is the study of different shapes. Alag alag jo shapes hote uski padhai ko hum geometry bolte hain. Geometry, write this down everyone. Yes, very good Vaibhav. Study of shapes. Okay. Koi bhi shape ke bare mein jab hum padhte hain, chahe wo line ho, chahe wo square ho, chahe wo triangle ho, ये सारी चीजों को हम ज्योमेट्री बोलते हैं. ओके, लेट्स क्विकली राइट दिस डाउन एंड गिव मी अ थम्स अप व्हेन यू आर डन. डन दीदी. वेरी गुड, थैंक यू. डन दीदी, थैंक यू वेरी मच. Let us just give a silent thumbs up if we are done. Okay. All right. Now, when we know geometry is made of all of these different, is the study of all of these different shapes, what we are going to learn today is about different parts in geometry. Okay. Different small, small things in geometry. Starting with point, ray, line, segment, line, collinear points, parallel lines, intersecting lines and perpendicular lines. So we are going to learn them in the form of a table. So let us quickly make a table in our copy. It's going to become a big table. Okay. बनाने का. यस. लेट्स क्विकली मेक दिस टेबल. इन दिस टेबल वी आर गोइंग टू राइट. टर्म. रिप्रेजेंटेशन. रिप्रेजेंटेशन मतलब वो कैसा दिखता है. डिस्क्रिप्शन. डिस्क्रिप्शन मतलब उसका मतलब क्या है. ओके, से सपोज यू मेक दिस टेबल. द फर्स्ट थिंग, प्लीज मेक द टेबल प्रॉपरली. यूज अ स्केल टू मेक योर टेबल. द फर्स्ट थिंग वी आर लर्निंग अबाउट इज पॉइंट. ओके, नाउ पॉइंट तो एक बहुत सिंपल सा चीज है. आई थिंक एवरी वन नोज वॉट अ पॉइंट इज. कैन समबडी टेल मी वॉट इज अ पॉइंट? पॉइंट किसको बोलते हैं? वेरी गुड. अ फुल स्टॉप ऑल्सो. यस. सो
a point is represented by a dot, right? So here we will write a point is represented by a small dot. Okay, एक point को हम एक small dot से represent करते हैं. Give me a thumbs up when you are done. The next point we are going to learn about is ray. Ray किसको बोलते हैं हम वो सीखेंगे. A ray is represented like this. Okay. A ray is shown like this. Sufyan, can you keep yourself on mute? Done. Okay. All right. This is a ray. ओके नाउ ये जो रे है उसके ऊपर दो पॉइंट्स है राइट देयर आर टू पॉइंट्स ऑन द रे या टू डॉट्स ऑन द रे दैट इज ए एंड बी नाउ एक रे क्या होता है एक रे एक जगह से शुरू होता है और वो कहाँ खत्म होता है हमें पता नहीं है ओके इट हैज नो एंड पॉइंट ये एरो जो दिख रहा है राइट इसका मतलब ये बस जाते रह रहा है जाते रह रहा है जाते रह रहा है सो इफ यू सी लाइक सनलाइट अगर हम सोचे सनलाइट के बारे में है ना कि ये सन है ये सन से निकलते हुए रेज है तो हमें पता है कि उसका शुरुआत कहाँ होता है बट वी डोंट नो वेयर इट विल एंड राइट सो दीज आर कॉल्ड रेज रेज हैव अ स्टार्टिंग पॉइंट बट नो एंड पॉइंट रे का स्टार्टिंग पॉइंट होता है लेकिन कोई एंड पॉइंट नहीं होता है If you see, if you have a torch, right? अगर आपके पास ये suppose एक torch है, okay? आपने torch से ऐसे light छोड़ा है, अगर आपने टॉर्च से ऐसे लाइट छोड़ा तो वो कहाँ शुरू होता है वी नो बट वो लाइट कहाँ जाके खत्म होगा वी डोंट नो राइट सो दैट इज ऑल्सो अ रे सो अ रे हैज अ स्टार्टिंग पॉइंट एंड नो एंड पॉइंट ओके वो कहाँ खत्म होगा देर इज नो एंड पॉइंट बट देर इज अ स्टार्टिंग पॉइंट नाउ इफ यू राइट अ रे यहाँ पे जो रे ए बी था उसको हम कैसे लिखेंगे ए बी लिखने के बाद वी आर गोइंग टू ड्रॉ अ स्मॉल एरो ऑन टॉप ऑफ इट दिस इज व्हाट डिनोट्स अ रे
यस वैभव. दीदी मीन्स जो ए है वो स्टार्टिंग पॉइंट है और जो बी है वो फिनिशिंग पॉइंट है क्या? देर इज नो फिनिशिंग पॉइंट, इट्स जस्ट दैट बी के डायरेक्शन में जा रहा है. बी जिस तरफ है उस तरफ जा रहा है. देर इज नो एंड पॉइंट. यस ओके ऑल राइट. थैंक यू विलायत. बंदी जी. ऑल राइट थैंक यू फैजान. वेटिंग फॉर अदर्स टू गेट डन. यू कैन लेट मी नो व्हेन यू आर डन. ऑल राइट द नेक्स्ट टर्म दैट वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट इज नंबर थ्री. वी हैव डोंट वरी आ जाएगा. Okay. All right. We are going to learn about line. हम line किसको बोलते हैं? We are going to learn about that. Okay. आवाज नहीं आ रही दीदी. दीदी और voice. Okay. One second. Let me stop my video. You will be able to hear me. Can everyone stay on mute? Okay. Just give me a thumbs up if you can hear me. All right. Okay. Now what we are going to learn about is called a line. So line kaisa dikhta hai? Let me draw. Jis cheez ko hum line bolte wo actually line nahi hai. Line looks like this. This is a line. A line has no starting point and no end point. Wo kahan shuru hota hai, kahan khatam hota hai? We don't know. ठीक है. एक एक्चुअल लाइन जो है वी डोंट नो कि वेयर इट स्टार्ट्स एंड वेयर इट स्टॉप्स. उसका स्टार्ट पॉइंट उसका एंड पॉइंट हमें नहीं पता होता है. ठीक है. सो वी आर गोइंग टू राइट अ लाइन. वी कैन पुट टू पॉइंट्स. दीज टू पॉइंट्स आर पॉइंट्स विच आर देयर ऑन द लाइन. ओके ये पॉइंट्स लाइन के ऊपर है लेकिन ये शुरुआत और एंड नहीं है. ओके सो अ लाइन has no starting point and no end point. Okay, एक लाइन का कोई स्टार्टिंग पॉइंट नहीं होता है और एंड पॉइंट भी नहीं होता है. और लाइन को कैसे हम दिखाते हैं? जैसे यहाँ पे ए बी है. टर्न ऑफ योर वीडियो सुफियान. आई थिंक यू विल बी एबल टू हियर मी. ओके जब हम लाइन लिखते हैं तो वो ए बी के ऊपर हम ऐसा दो एरो वाला लाइन डालेंगे. ओके क्विकली राइट दिस डाउन प्लीज. दीदी वो अपने वर्ड लाइन दीदी अंडरस्टैंडिंग इसमें डालेंगे इंग्लिश लिखने ऊपर का. यस Done, Didi, done. Very good. Done, Didi. Very good. Very good. All right. Now this is a line. So think of examples of lines, okay? One example I will give is like a railway track. When we see the railway track, we don't know where it started and where it is ending. ठीक है हमें पता नहीं होता है कि वो कहाँ शुरू हुआ था कहाँ खत्म हुआ था. Similarly, if we look at a road, road कहाँ शुरू हुआ है कहाँ खत्म होता है we don't know. Right? So those are examples of line. आसमान. यस वी डोंट नो आसमान कहाँ शुरू होता है कहाँ पे खत्म होता है. सो दैट इज ऑल्सो अ लाइन. ओके वेरी गुड थैंक यू एवरी वन. दीदी क्लाउड्स. क्लाउड्स ओके यस दीदी वॉटर. दीदी नदी.
नदी यस नदी भी कहाँ शुरू होती है कहाँ खत्म होता है वी डोंट नो. मैंने भी बोला था वाटर. यस वाटर करेक्ट. दीज आर ऑल एग्जांपल्स ऑफ लाइन. ओके सो वी कैन राइट हियर एग्जांपल में दीदी फायर फायर बट वी नो वेयर फायर स्टार्ट्स. ओके वी कैन राइट स्ट्रीम. वी कैन राइट railway track. You can write your own examples, no problem. Okay, just remember uska shuruaat aur end nahi hai. Okay, number 4 we are going to learn about line segment. Okay, line segment. Now what is line segment? Line segment is what we always call as लाइन. जिस चीज को हम लाइन बोलते हैं वो एक्चुअली लाइन सेगमेंट है. दीदी कार्टून आल्सो कार्टून आल्सो कार्टून आल्सो. ओके ओके कैन समबडी लुक एट द फिगर एंड टेल मी व्हाट विल बी द डिस्क्रिप्शन ऑफ लाइन सेगमेंट. लाइन सेगमेंट का मतलब क्या होगा ये फोटो देख के बोलो कि लाइन सेगमेंट क्या हो सकता है. ये लास्ट है ना. आफ्टर यू टेल मी ये लाइन सेगमेंट क्या है. कैन एनीबडी गेस कि ये लाइन सेगमेंट और लाइन में डिफरेंस क्या है. आप फोटो देख के बोलो व्हाट इज द डिफरेंस. दीदी स्क्वायर स्क्वायर डॉट पॉइंट पॉइंट ऊपर है डॉट वन बाय वन. ओके लेट अलीना से शेयर देन शिब्बा विल शेयर. ओके दीदी शायद से है ना ये ऐसा है कि हमें पता चलता है कब शुरू होगा और पता ये भी चलता है कब खत्म होगा. वेरी गुड एक्सेलेंट अली दैट इज करेक्ट. लाइन सेगमेंट हैज अ स्टार्ट एंड एन एंड पॉइंट. उसका स्टार्ट पॉइंट भी होता है उसका एंड पॉइंट भी होता है. ओके सो दैट इज कॉल्ड अ लाइन सेगमेंट. लाइन सेगमेंट को हम नॉर्मली कैसे प्रेजेंट करते हैं वी जस्ट कॉल इट ए बी. इफ यू नॉर्मली राइट ए बी वॉटर. दीदी वॉटर ने क्या अपन देखते ना तो पहले वॉटर स्टार्ट होता है बाद में वॉटर खत्म भी होता. ओके इफ वी लुक एट इट दैट वे यस. ना अगर आपने देखा कि आपका पेंसिल सो योर पेंसिल हैज अ स्टार्ट पॉइंट एंड एन एंड पॉइंट राइट. सो दैट इज एन एग्जांपल ऑफ अ लाइन सेगमेंट. यस अलीना सर. दीदी एंड व्हीकल आल्सो हमें पता चलता है कि कब स्टार्ट होती है और कब बंद होती है वो भी पता चल जाता है. व्हीकल यस व्हीकल आल्सो ट्रू ट्रू. ओके सो ऑल ऑफ दीस थिंग्स आर कॉल्ड लाइन सेगमेंट. दीदी Yes, yes, and okay, no problem. I will strike that off. You can write. Did it tree also? Yes. Okay. So today we are going to stop till line segment. We are going to finish till line segment. Tomorrow we will learn about collinear points, parallel lines, intersecting lines and perpendicular lines. These are very simple points. We will learn about those tomorrow. Okay. I am going to stop